देखो, अगर किसी ट्रेन का पहिया बीच रास्ते में पटरी से उतर जाए तो इतनी भारी ट्रेन को वापस पटरी पर आखिर कैसे चलाया जाता है, चलिए जानते हैं। दोस्तों, एक ट्रेन का डिब्बा इतना भारी होता है कि 100 लोग मिलकर भी उसे उठाकर खिसका नहीं सकते। ऐसे में इन्हें वापस पटरी पर लाने के लिए 2 मजबूत प्लास्टिक प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल किया जाता है, जिससे उतरा हुआ पहिया इन प्लेटफॉर्म की मदद से आसानी से ट्रैक पर चढ़ जाता है और पीछे से आने वाले सारे पहिए भी इसी तरह पटरी पर चढ़ जाते हैं। वहीं जब एक डिब्बा पटरी से उतरता है तो ऐसे मामलों में ट्रेन को उठाने और वापस पटरी पर लाने के लिए इस तरह के हाइड्रोलिक जैक का इस्तेमाल किया जाता है।